ଅମାବାସ୍ୟା ଅର୍ଥାତ୍ ଯେତେବେଳେ
আমি কহুছে ইয়ে কহুছে সে কহুছে দুনিয়া পে বহুত সাধু সন্ত বসে স্পিচ দৌছন্তি যে যে দেখি থাকে যে জানি থাকে যে সেই স্তরকে পৌঁছে সে কিছু কই পারে যে সে স্তরকে ন যাইছন্তি কিছু কিছু যাইছন্তি সে মানে কিছু কোন তেণু যেত সন্ত মহাত্মা মানে সে নির্বিকল্প ভূমিতে যাই অবস্থান করিগলে সেতবে সে বাক রহিত হয়ে যাতে অর্থাৎ মৌন হয়ে যা তেমন মৌনই অমাবাস্যা এই মৌনী অমাবাস্যা দিন ঠাকুর নিজের আবির্ভাব তিথি কি ঠাকুর নেলে আজ হচ্ছে মহান পবিত্র দিবস আম শরীরে এবং আম পৃথিবী ভিতরে তেমন এই দিবসটাকে ঠাকুর নেলে তাঙ্কর আবির্ভাব দিব যেটা কৃষ্ণ অবতারে কৃষ্ণকর দেহ রক্ষা দিবস কলে ঠাকুর দেহ রক্ষা করিবার সঙ্গে সে ঠাকুরকে কেতে বিলয় হয়নি তাঙ্কর মৃত্যু নাই তেমন সে পুনর্জন্ম কৃষ্ণ পুনি অবিরাম উপরে জন্ম দেলে আমমানকে পরিত্রাণ করিয়া পাই তাঙ্কর সান্নিধ্য দবা পাই তাঙ্ক নিকটকু পৌঁছিবা পাই যে সূত্র আমাকে প্রদান করিবা পাই ঠাকুর আগ্রহ তবে আমি উপরলে আমি সৎসঙ্গ আমার সনাতন ধর্ম সম্মিলনী আছে সে বিষয়ে বাদকে বর্তমান তেমন ঠাকুর লক্ষ্য রাখি আজ মহান পবিত্র দিবসে সমস্তে প্রার্থনা করিবা আমাদের ভজন ভোগ লাগিব বিপদরে আজি ভক্ত মা ভক্ত হোক বাপা ভক্ত পুরুষ হোক সে সমস্তে আজ ঠাকুরঙ্কর বাপা ও মা ঠাকুর আজ আমাদের পুয়ো তাকে কেতে স্নেহ শ্রদ্ধা আমি তাকে ইয়ে করিবা আজ সে প্রভু ভাব নাই আজ পুত্র ভাব কেই পুত্র ভাবে তুমি ভাবে কেই স্বামী ভাবে তুমি ভাবে আজ আমি তাকে পুত্র নিজের পুত্র রূপে তাকে ভাবনা করিবা তেণু সেই পুত্রর স্নেহ দিয়ে তাকে আজ আমি তাকে আনন্দ দেওয়া তাকে প্রেম দেওয়া তেণু গোটে ভজন ঠাকুর ভজন ভজন
ସର୍ବଶ୍ରେଷ୍ଠ ସ୍ଥାନ, ତେଣୁ ସବୁ ସନ୍ତ ମହାତ୍ମା ଯାଇଛନ୍ତି। କିଛି ଓଡ଼ିଶାରୁ ଜଣେ ସଦାସିନୀ ଏବଂ ଜଣେ ପଣ୍ଡିତ ସେଇ ଅନୁସାରେ ଆମ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଆରମ୍ଭ କରିବାକୁ ଯାଉଛୁ। ମୁଁ ଅନୁରୋଧ କରିବି ଭଗବାନ ଶଙ୍କର ପାଣିଗ୍ରାହୀଙ୍କୁ ସେ ବର୍ତ୍ତମାନ ସେ ବେଦମନ୍ତ୍ର ପାଠ କରିବେ, ସମସ୍ତେ ଟିକେ ବିରକ୍ତା ରକ୍ଷା କରିବେ ଏବଂ ଠାକୁରଙ୍କୁ ଧ୍ୟାନ କରିବେ। ଶଙ୍ଖନାଥ କର ଶଙ୍ଖ ଭଜରେ ମନ ସଦା ଅଭିରାମ ନାମ ଭଜରେ ମନ।
श्याम सुंदर
Ya
ସେ ବିଷୟରେ ସମ୍ୟକ ଆମର ଜ୍ଞାନ ହେବା ଆବଶ୍ୟକ। ଠାକୁର ସନାତନ ଧର୍ମ ସମ୍ବନ୍ଧରେ ସନାତନ ଧର୍ମାର୍ଥ ଗୀତା ପୁସ୍ତକ ରଚନା କରିଛନ୍ତି, ତାକୁ ଯେଉଁମାନେ ପାଠ କରିବେ ସନାତନ ଧର୍ମ ବିଷୟରେ ସେମାନେ ବିଶେଷ ଜ୍ଞାନ ଲାଭ କରିପାରିବେ। ଏ ପିଲା ପାଟି କରନି, ଏ ସନାତନ ଧର୍ମର ସମସ୍ତ ଆମେ ଯାହା ଦେଖୁଛେ ପାଣି ଠାରୁ ପବନ ରାତି ଠାରୁ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜିନିଷ ଆମେ ଯାହା ହେଉଛେ, ଇଏ ହେଉଛି ସନାତନ ଧର୍ମ ଯାହା ନିତ୍ୟ ଯାହା ଶାଶ୍ୱତ ଯାହା ଭଗବାନ କୃତ ସିଏ ହେଉଛି ସନାତନ ଧର୍ମ। କୌଣସି ମନୁଷ୍ୟ କୃତ ଯେତେ ପନ୍ଥା ସବୁ ରହିଛି ସେ ସବୁ ସନାତନ ଧର୍ମ ନୁହେଁ। ସେଇ ସନାତନ ଧର୍ମ ମାର୍ଗରେ ସେମାନେ ଯାଇ ଯାଇ ଚିତ୍ରପଟ ଯାଇଛନ୍ତି। ସନାତନ ଧର୍ମ ଆମେ ଯାହାକୁ ବୁଝୁଛୁ ଜୀବ ଧର୍ମ, ଅର୍ଥାତ୍ ଆମମାନଙ୍କର ଧର୍ମ, ମନୁଷ୍ୟ ଧର୍ମ। ମନୁଷ୍ୟର ଧର୍ମ କ'ଣ ସେ ବିଷୟରେ ସମୟ ଆଲୋଚନା କରିବା। ଆମେ ଦେଖୁଛେ ସଂସାରରେ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଠିକ୍ ସମୟରେ ଆତଜାତ ହେଉଛି, ପବନ ବହୁଛି, ପାଣି ଆମକୁ ଆମର ଶୋଷ ମେଣ୍ଟଉଛି, ପାଣି ତାର ଧର୍ମ କରୁଛି ଆମକୁ ଶୋଷ ହେଲା ଆମେ ପାଣିଟି ପିଇ ଦେଉଛେ ଆମ ଶୋଷ ମେଣ୍ଟି ଯାଉଛି। ତାର ବରଫର ଥଣ୍ଡା ହେବା ତାର ଧର୍ମ, ଅଗ୍ନିର ଦାହିକା ଶକ୍ତି ଅଗ୍ନି ଆମକୁ ଉତ୍ତାପ ଦେବ ସେଟା ତାର ଧର୍ମ, ସୂର୍ଯ୍ୟ ଆମକୁ ଆଲୋକ ପ୍ରଦାନ କରିବେ ଏବଂ ଉତ୍ତାପ ପ୍ରଦାନ କରିବେ ତାଙ୍କର ସେ ଧର୍ମ। ରାତ୍ରିର ଧର୍ମ ଅନ୍ଧକାର, ସେଇଭଳି ଯେଉଁ ଧର୍ମ ଗଛ ବୃକ୍ଷ ଆମେ ଯାହା ଦେଖୁଛେ ସେ ଫଳ ପୁଷ୍ପ ଦଉଛି ସେ ତାର ଧର୍ମ। ମଣିଷ ସେଇଭଳି ମଣିଷର ଧର୍ମ କ'ଣ, ପ୍ରାକୃତ ଧର୍ମ ଯାହା ଈଶ୍ୱର କୃତ ସୂର୍ଯ୍ୟ ଚନ୍ଦ୍ର କେବେ ସିଏ ତାଙ୍କର ବ୍ୟତିକ୍ରମ କରନ୍ତିନି, କେବଳ ମନୁଷ୍ୟ ଆମେ ଯେତେ ଜନ୍ମଛେ ଆମେ ଆସିଲେ ସ୍ୱଚ୍ଛ ପବିତ୍ର କରି ଭଗବାନ ଆମକୁ ପଠେଇଲେ ଆମ ଦେହରେ ସତ୍ୟ ଶାନ୍ତି ଦୟା କ୍ଷମା ପରୋପକାର କରିବା, ସତ୍ୟରେ ଚଳିବା, ଶାନ୍ତିରେ ଚଳିବା, ଜୀବ ପ୍ରତି ଦୟା କରିବା, ଏ ହେଉଛି ଜୀବ ଧର୍ମ ଆମମାନଙ୍କ ଧର୍ମ। କିନ୍ତୁ ଏଥିରୁ ଆମେମାନେ ବିଚ୍ୟୁତ ହେଇ ପରର ଅହିତ ସାଧନ କରିବା, ହିଂସା ଦେଶାଦ କରିବା, ଚୋରି ଡକାୟତ କରିବା, ବ୍ୟଭିଚାର କରିବା, ଏଗୁଡ଼ିକ ଅଧର୍ମ। ତେଣୁ ସନାତନ ଧର୍ମ ହେଉଛି ନିତ୍ୟ ଶାଶ୍ୱତ ଜୀବ ଧର୍ମ ଯାହା ଈଶ୍ୱର କୃତ। ତେଣୁ ଆମକୁ ଯେଉଁ ଭଗବାନ ଯେଉଁ ଦେଇଛନ୍ତି ଇଏ ମନୁଷ୍ୟ ଜନ୍ମ, ମନୁଷ୍ୟ ଦେହ ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ଦେଖି ସନ୍ତୋଷ ଭଗବାନ। କାହିଁକି ଗୋଟେ ଗାଈ ଠାରେ ସେ ଦିବ୍ୟ ଜ୍ଞାନ ନାହିଁ, ଗୋଟେ ପଶୁ ଠାରେ ନାହିଁ, ପକ୍ଷୀ ଠାରେ ନାହିଁ, କୀଟ ଠାରେ ନାହିଁ, ପତଙ୍ଗ ଠାରେ ନାହିଁ, ତେବେ ମନୁଷ୍ୟ ଠାରେ କାହିଁକି ଅଛି? ଭଗବାନଙ୍କର ଶ୍ରେଷ୍ଠ କୃତି ହେଉଛି ମନୁଷ୍ୟ। ସେ ମନୁଷ୍ୟ ଜନ୍ମ ବହୁତ 56 କୋଟି ଜୀବରେ ଅଭିରାମ ବାସକର ଆମେ ଭଜନ ପଢ଼ୁଥିଲେ, 56 କୋଟି ଜୀବରେ 56 କୋଟି ପ୍ରକାର ଜୀବ ଅଛନ୍ତି। 56 କୋଟି ଜୀବ ନାହିଁ, ଆମେ କ'ଣ 56 କୋଟି ଏ ସଂସାରରେ କ'ଣ 56 କୋଟି ଅଛି ନା? 56 କୋଟି ପ୍ରକାର ଜୀବ ଅଛନ୍ତି, କୀଟ ଠାରୁ ପତଙ୍ଗ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ବାଘ ଠାରୁ ଭାଲ ଠାରୁ ମଣିଷ ଠାରୁ ରାକ୍ଷସ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଯେତେ ପ୍ରକାର ଆମେ ଦେଖୁଛେ ମାନେ ଛେଦ ଅଣ୍ଡଲ ଉଦ୍ଭିଦ ଠାରୁ ଆରମ୍ଭ କରି ଆମେ ଯେତେ ଜାଣିଲେ ଦେଖୁଛେ ସେ ହେଉଛି 56 କୋଟି ପ୍ରକାର। 56 କୋଟିରୁ ଅଧିକ ହେଇପାରିବ ନାହିଁ, 56 କୋଟି ପ୍ରକାର ଜୀବ ଦଶିପଙ୍କ ଠାରୁ ସିଏ କ'ଣ ହେଉଛି? 56 କୋଟି ଜୀବରେ ଅଭିରାମ ବାସ କରେ।
जीव
हमारे पास साधु सुख में पहुंच पाए तो उसकी जो कली युग में मैं उसको प्रचार एक अक्षर मंत्र प्रचार करूंगा तब मैं फायदा होगा। तो ये काम ये ठाकुर जी का सिद्धांत में भी है और बड़े बड़े संत महात्मा के तो ठाकुर जो ठाकुर अभिराम परम शुद्ध आविर्भाव होने का 5000 साल पहले व्यासदेव ने एक लिखा है तो महाभारत पर्व जो लिखा महाभारत में सभाविनोद पर्व एक तो उसमें ठाकुर जी का नाम में लिखे कलयुग में ऐसा अवतार आएगा अक्षर में नाम लेगा और चिलिका उस टाइम भी आप देखो 5-7 हजार वर्ष पहले व्यासदेव जो पुराण रचना किए हैं वो भगवान के अवतार है तो उन्होंने लिखा कि कलयुग में ऐसा अवतार आएगा चिलका की किनारे वो पैदा होंगे और अक्षर में नाम लेंगे और जीव उद्धार के लिए वो एकाक्षर मंत्र प्रचार करेंगे तो ऐसे ऐसे उन्होंने लिखा है। और आपका प्रमाण गुरु नानक जी ने ग्रंथ साहब में ठाकुर जी के बारे में कुछ लिखा है और हमारे उत्कल में पंचसखा अच्युतानंद अनंत यशवंत बलराम जगन्नाथ ये 5 जो है संत महात्मा जो ठाकुर की अंश है ठाकुर ने लिखे कि मेरे बाल में उत्पादन करके लोग मैंने धरती पे भेजा ब्रह्म मंडल में ब्रह्म स्थापन करके उसकी बात में पैदा होगा तो और शिवदास और एक बड़े महात्मा संत महात्मा थे उन्होंने भी लिख दिया ठाकुर जी का पिता इस जगह में पैदा होंगे और उनका पिताजी का नाम ये होगा उनका माता जी का नाम ये होगा ऐसे करके सारी वो डिटेल लिखा हुआ आप लोग पढ़ेंगे तो जान पाएंगे वो पुरानी शब्द ताल पता का जो पोथी है ना तो उस पर लिखा अभी भी सारी प्रिंटिंग हो गई 5-6 हजार साल पहले और आज 500 वर्ष पहले ये सारी लिखा गया है और उसका प्रमाण ठाकुर जी का साथ में मिला है। आप लोग का ठाकुर ऐसे ने कोई वो क्या अवतार हमारी शास्त्रों में 10 अवतार में जो लिखा गया है कि 10 अवतार का मतलब है हम हर रिवोल्यूशन हमारी जो है ना हम पहले पहले क्या क्या हुआ मानव वृद्धि होगा हम पहले जल हुआ मीन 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 अवतार हो गया मीन से कश्यप अवतार हो गया धीरे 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 संसार का डेवलपमेंट है जैसे जैसे क्रमोन्नति जो विवर्तन बाद होता है ना तो ऐसा हुआ कि मैं काल बच्चा था आज बूढ़ा हो गया तो ऐसे विवर्तन होता है तो इसी तरह भगवान की भी विवर्तन बाद में आता है भगवान कभी कच्छप हुआ कभी मछली हुआ कभी नरसिंह हुआ एक पशु भी हुआ और मानव भी हुआ और कभी बाबर हो गया छोटा पशु हो गया फिर बड़ा हो गया फिर साधु बन गया ऐसे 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 अवतार है तो ऐसे अवतार में हमें 32 अवतार कहा गया कोई 52 अवतार कहते हैं कोई 32 अवतार हमारे 32 अवतार 32 अवतार में त्रिक्ष अवतार में दारू ब्रह्म जगन्नाथ की दिया गया है जो बौद्ध अवतार है उसके बाद में एकत्रिशतम अवतार में ठाकुर अभिराम परम ठाकुर जी के 31 अवतार चलो वो तो हो गया और जब ठाकुर ने जन्म लिया तो पहले लिखा गया था कि जब वो पैदा होंगे तो आकाश में एक देव ध्वजा ध्वजा मतलब पताका जिसे हम पताका ना वो पताका देवता को पताका दिखाई पड़े ऐसा कोई नहीं जब यीशु ख्रिस्त पैदा हुए थे एक बार हुआ हुआ था तो दोबारा ठाकुर जी की पैदा जब हुए तो आकाश में वही देवध्वजा प्रकटित हुआ और बहुत पुराना आदमी देखे थे वो तो लिखा गया है
अच्छा जब पैदा हुआ कैसा हुआ, तो उनकी जब पैदा होते नहीं इनकी माँ देखती है ये उससे पहले क्या देखते थी, एक नीला सा आलोक लाई आता है और एक रूप चतुर्भुज नारायण का मूर्ति बन जाता है, ऐसे ऐसे बार बार वो सपना देखते रहे। तो उनका माता जी क्या है, तो जैसे कि उन्होंने उनकी तीन संतानें तीन लड़के हैं, एक लोकनाथ, एक सोमनाथ और ठाकुर के नाम अभिराम। चैतन्य महाप्रभु जब आए थे तो वो भी दो भाई थे, एक विश्वमर थे उनका नाम वो संन्यास हो गए, और ठाकुर जी वो तीन भाई हो गए, वो तीन बन गए, तो तीन में भी उनका बड़े भाई हो तो भी वो भी संन्यास बन गए। एक आरत दास जो है बहुत पुराना संत महात्मा है, उनका ठाकुर जी का उनका वंश में है। तो ऐसे है जब जब भगवान आते हैं तो उनका जो तो लीला भी करते उनको पर संपर्क करके पैदा होते हैं। चलो ऐसे चैतन्य महाप्रभु जो आए 500 साल पहले, ठाकुर जी का 500 साल पहले चैतन्य महाप्रभु आए, तो उस टाइम क्या था, तो उस टाइम क्या है कि हमारी धरती में, हमारी उत्तराखंड में, यहाँ भारत में प्रेम भाव विलुप्त हो गया था, भक्ति भाव विलुप्त हो गया था। वो मतलब विलुप्त नहीं तो धीरे उसको डिमेरेज कम हो गया था, तो इसीलिए तो उनको प्रेम भाव शिक्षा करने के लिए जब देखे तो कैसे करें, बोले यार एक तो अगर तब तो बोलूंगा ये तो सुनेंगे नहीं, ये तो जानेंगे नहीं, मैं अगर यहाँ भी तो अभी ब्रह्म तब तो कहूंगा ये बात, ये जो मालूम बैठे हैं ना वो लोग भाग जाएंगे, बोलेंगे ये क्या बता रहे हैं हमको, क्या हमको कुछ पल्ले नहीं पड़ रहे। जब मीठा मीठा कोई बात बोलूंगा, कोई स्टोरी बोलूंगा तो आप सुनेंगे। तो इसीलिए चैतन्य महाप्रभु ने बोले कि भैया एक मृदंग पकड़ो और हरिनाम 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 ऐसा ऐसा करो, ऐसे ऐसा करके बहिरंग दिखा दिए। तो 500 साल बीत गया, अरे बहिरंग जब उपयोग किया तो फिर अंतरंग होना चाहिए। तो ठाकुर जी बोले कि कली का युग है, अरे कली युग में हमको क्या चाहिए, पैसा चाहिए, धन चाहिए, घर चाहिए, बाल बच्चे कैसे अच्छा पढ़ेंगे, अच्छा खाएंगे, ये हमारी एम एंड ऑब्जेक्ट है। क्या है कि कलयुग में हमारी बहुत रिक्वायरमेंट बढ़ गया, हमको टीवी चाहिए, फ्रिज चाहिए, अच्छा कोठी चाहिए, अच्छा बीवी चाहिए, अच्छा बच्चे चाहिए, अच्छा पढ़े लिखा चाहिए, सब कुछ चाहिए। तो चाहिए तो भगवान का नाम कैसे क्या लेंगे हम, क्या मुद्दा का भाव पता बजाएंगे और दिन भर भजन कीर्तन करते रहेंगे तो बाल बच्चे को कौन देगा और कहाँ से कमाई होगा। हमारी कलयुग में बहुत रिकॉर्ड, क्योंकि कलयुग को क्या कहते हैं मैटेरियलिस्टिक युग, हमको रिक्वायरमेंट हमारे बहुत आते रहा करो, घर से लेकर के जहाज से लेकर के हमको सारी, हमको चाहेंगे हमारे मन होता हम दिल्ली में आप ओडिशा से ओडिशा जाके दो घंटा में पहुंच जाएंगे, अब तो हमको 10,000 रुपया खर्चा करें हमारे कोई इच्छा में 10 रुपया दो घंटा में पहुंच जाएंगे, नहीं तो अगर ट्रेन में जाएंगे तीन दिन में पहुंच जाएंगे, दो दिन में पहुंच जाएंगे। तो इसीलिए पैसा भी हमको चाहिए, तो पैसा के लिए कमाई चाहिए, तो कमाई चाहिए तो समय चाहिए, तो समय चाहिए तो भगवान का नाम कहाँ लेंगे। तो इसीलिए तो वो 500 साल का पहले का जो था वो धीरे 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 लोग उस टाइम तो समय देते थे, भाई जात पास किए आगे शाम का है बैठे किए भजन किए कीर्तन किया है, आजकल तो कोई जात ये नहीं करता, वो हमारे ऑफिस में टाइम नहीं है, कोई खेती करता है उसको टाइम नहीं, कोई बिजनेस करता है उसके पास समय नहीं है। तो समय के हिसाब से भगवान का अवतार भी होता है, वो तब तो भी आता है। तो उसी हिसाब से भगवान ने तो एक विचार किए, बोले कि चलो ठीक है ये तो मेरा 500 साल का निकल गया, तो थोड़ा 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 भगवत लाइन में आगे आती, तो अब उसको इंटरव्यू इंजेक्शन जो देना है कि पहले जैसे ऊर्जा से भगवान का सहज शरण में मिलेगा जिसमें समय गवाना नहीं है, 24 घंटा आपको भगवान का
कनेक्शन में कैसे रह सकते हो और कोई समय खराब मत करना। आप वो बिजनेस करो, कुछ भी करो, चाहे खेती बाड़ी करो, जई फैक्ट्री चलाओ, कुछ भी करते रहिए, आप करते रहिए, आपका पैसा कमाइए, लेकिन इतने भगवान का साथ में कैसे आप कनेक्शन रहेंगे 24 आवर, उसकी जो है वो सूत्र भगवान ने आविर्भाव होकर के ये कलयुग में तो हमारी को दिए कि भैया हमने अपना बिजनेस करे, चाहे मस्त रहे अपने परिवार वाले, कुछ भी करें, लेकिन हमें समय बैठ के यहाँ कोई भजन 10-10 घंटा भजन नहीं करेंगे, कुछ नहीं करेंगे, लेकिन हमारी 24 घंटा हमारी जो भजन जो चलता है वो भजन रहेगा, उसमें हमारी कैसे हमारी कंसेंट्रेट होगा, हम कैसे हमारी कॉन्शियस में रहेंगे, वो चीज ठाकुर ने आके जो बताया कलयुग। तो इसीलिए भगवान युग के युग हिसाब से भगवान उसी हिसाब से अपना जो साधन पद्धति जो है उसको रिवाइज करते हैं। चलो ये हो गया। तो ठाकुर जी ने जब है ठाकुर जी का जब पैदा हुए तो वो घर का जब देखे लाइट आ गया तो ये वो देखते हैं कि पिता का साथ ठाकुर उसके अंदर प्रवेश कर जाता है, पूरी घर आलम हो गया। ठाकुर ने उनकी माता जी जो है प्रयोग जब बामन अवतार उनकी माता जो है भगवान को पाने के लिए व्रत किए, 2-3 महीना ऐसा कुछ व्रत रखना पड़ता है, एक बेला कुछ खाना है चावल चावल नहीं खाई होता, हमारे ओडिया जो खाई होते वो खाई खाते हैं और उसको साधन भजन करते हैं और अपना स्वामी को सेवा करते हैं, जो ध्यान रहता है कि हमारी घर में भगवान आए, हमारे घर में अच्छा संतान आए, तो उस हिसाब से कुछ व्रत रखते हैं। तो वो बामन की माता जी जो है ना वो भी व्रत रखे थे 2 महीना, तभी बामन अवतार में भगवान उनका गर्भ में आए। तो ठाकुर जी का जो आए ठाकुर जी का माता राधा देवी उन्होंने पयोव्रत 2 महीना किए थे, उसके बाद में ठाकुर आए। अच्छा ठाकुर जी जब आए उनकी बच्चों का बचपन में तो बहुत लीला किए, तो उनकी लीला ऐसे 5 साल उनका जब हुआ था, मैं एक छोटा छोटा इंसिडेंट बताता हूँ। 5 साल हुआ था तो वहाँ का मैं एक सोढ़ासुर था, मतलब जब कृष्ण जी का पीरियड में जब सांड तो राक्षस सांड बना था, तो ऐसे ही एक उसी अंचल में बहुत बड़ा सांड था, जो सांड अगर 50 आदमी अगर उसका सामने आए थे तो उनको भगाता था, उस वो बड़ा भयंकर राक्षस शत्रु थे। तो ठाकुर जी ने उनके सामने भागे तो सब गांव वाले बोले नहीं भगवान तो वो तो मार देगा मार देगा। तो ठाकुर जी ने उनका सिंह को पकड़ा, 5 साल बच्चा, सिंह को उठा ऐसा करके उठा के ऐसा फेंक दिए तो कम से कम 20 फुट दूर में जाके एक गारा में गिर गया था और उठ नहीं पाया। तो उसके बाद में उसको फिर 1-2 घंटा का बाद उसका सिंह को पकड़ कर फिर खींच लिए, जब खींच लिए बोले कि देखो और तुम बदमाशी मत करना, अगर अच्छा से रहना तो रहो, नहीं तो इस एरिया छोड़ के भागो। तो उसी दिन से सांप किसी के कुछ भी नहीं कहे, किसी का खेती में खाने खाएगा नहीं तो खाएगा, तो एकदम सरल शांत स्वरूप कर गया। ये छोटा सा ठाकुर जी के साथ में बच्चे सब लोग खेलते थे, ठाकुर जी क्या करते थे चोरी करते थे, चोरी मतलब एक जो गुड़िया नहीं होता ना वो मिठाई बनाती है तो उसका घर में जाके छिपके खा लेंगे और उसका कुछ पैसा रख करके आ जाएंगे। किसी का बाड़ी में जो से बाग में कोई फल हुआ उसको खा लेंगे और कुछ उसका बाद में लेकर तो पैसा देखेगा,
कैसे करते रहते हैं, बच्चे बोलेंगे हमें नारियल खाएंगे, कैसे कहेंगे नारियल पेड़ को राजा नारियल पेड़ ऐसे झूठे आ जाता है सबका। तो ये मैंने बड़े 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 मिराकल्स बहुत बहुत देखा है इनकी जिंदगी में, तो बहुत ज़्यादा है। तो ठाकुर जी ने उसकी बात में उनको माता जी ने बोले भाई ये शादी करो, शादी करो, किसको शादी करूँगा, मेरे छोटे बच्चे तो ये तो बच्चा है और ये तो मेरे बहन के सत्र से और ये तो बड़ी है मेरी माता के सत्र से, मेरे कोई कन्या नहीं मिलेगा फिर मुझे शादी नहीं करूँगा, और शादी नहीं है उसकी बात में क्या करें। और खांडव वन में खांडव वन जब अर्जुन का खांडव वन पूरी के पास में ब्रह्मलिंग जो है ना, ब्रह्मलिंग के पीछे समुद्र के किनारे खांडव वन है जहाँ नवकुंजर हुआ था, नवकुंजर अर्जुन और पांडव के पीरियड में कृष्ण जी वहां से नवकुंजर होकर दर्शन दिए थे। और क्या हुआ जब खांडवन में बहुत साधु संत लोग से लेकर के और सर्प को बहुत ये बोलते थे, तो उस टाइम ही अर्जुन ने अग्नि को खुश करने के लिए, अग्नि कुछ बीमारी हुआ था तो बोले कि भाई मैं अगर खाना पदक को मतलब मैं खा लूँ तो मेरा बीमारी अच्छा हो जाएगा। तो अर्जुन का भाई अर्जुन ने एक बाण लगाया, कृष्ण जी बोले भैया अगर तुम इनका फेरा पूरा करो, तो फेरा पूरा करने के लिए अर्जुन ने बाण लगा दिया कृष्ण के प्रोजना में तो जल गया। इतनी बड़े बड़े साधु संत तो महात्मा ये लोग वो भी जल गए, हजार पांच हजार साल जीत दिया। ठाकुर ने उस टाइम जब साधु संत सुख में सदे बोले कि ठीक है मैं कलयुग में अवतार होगा तभी तुमको साधित करूंगा और मुक्ति करूंगा। तो इसी युग में क्या हुआ, ठाकुर जी ने जब खांडव वन में चले गए वहां तप पे बैठ गए, तप पे बैठ गए तो बैठे वो निर्मित में चले गए। वनवासी गंगा जो है ना हमारी जो प्रकृति एक आदि माता जो है, आदि माता प्रकट हुई उन्हीं के बोले प्रभु तुम तो पैदा हुआ था अवतार हुआ था जीव उद्धार के लिए और तुमने फिर तो ये साधन ये में बैठ गया वो दिन भी कर मतलब तुम कोई पुरानी तुम्हारी जो बोलन में है तुम्हारे उसी बोल तुम गए। ऐसे तीन महीना ढूंढ गए ठाकुर जी ने और इतना रेत था ठाकुर जी के ऊपर चढ़ गया, ठाकुर ने जोगे से जोगे दुर्गा में और रेत उनका ऊपर भी चढ़ गया। तो तीन महीने उनके फिर ठाकुर उनकी मन में क्या हुआ, तो भौतमासी दुर्गा जो आदि माता तो उन्होंने ठाकुर जी को जताया कि ठाकुर तुम तो आविर्भाव हुआ था इसीलिए जीव को उद्धार करने के लिए कलयुग में और वो अपने फिर तो सो गया फिर तो आपने वही दिन तो उसी का बोलो काम में चला गया आपका शरीर है लेकिन आपका मन चेतना तो वहां पर चला गया तो फिर कैसे करेंगे जीव का उद्धार कैसे होगा, तो आपका जो अवतार है उसका पुष्टि कैसे होगा। तो फिर बोले मैं क्या फिर क्या करूं, नहीं आपको गुरु अवतार में आए तो आपको शिक्षा देने तो क्या देंगे लेकिन कैसा है मैं तो मानव शरीर में आया हूँ और मानव शरीर में जब भी आता है तो वो जो जो ब्रह्म भी हो वो अशुद्ध होता है, तो गुरु जब नहीं करेगा तो मेरे शरीर अशुद्ध होगा तो फिर मेरे गुरु कौन होगा, तुम मेरे गुरु हो। तो पूर्णमासी महात्या को बोले भाई वो तो भगवान ठाकुर ने तो बना दिए वो तो आदि माता है, जब भगवान ने अनादि जब रूप लिया है तो आदि से लिया है, तो बोले कि ठीक है फिर तो आप अगर मेरे गुरु बनोगे तो फिर मेरे ये पवित्र होगा तो फिर मैं ये उदाहरण। तो दुर्गा ने अष्टभुजा बन के ठाकुर जी को गोद में लिया, बच्चे को गोद में लिया और बोले कि आपको मैं आपको तुम्हारा गुरु बन गया जो जिसके आया उसको बचा। तो उसी हिसाब से हम जब पढ़ते हैं ना दुर्गा माधव
वही भक्त लोग पढ़ते हैं। तो इसीलिए दुर्गा ने जो आदि माता अनादि स्वरूप ठाकुर को, ठाकुर तो अनादि है लेकिन जब वो आए धरती पे तो किसका थ्रू आएंगे, आदि के थ्रू आएंगे। कोई भगवान आएगा तो कहां से दुनिया से फायदा होगा, कोई मातृ गर्भ से तो आएगा, एक अनपढ़ माँ कुछ भी नहीं जानती है, उसका बच्चा जो है परम ज्ञानी बन जाता है, कोई बड़े इंजीनियर बन जाता, कोई बड़े डॉक्टर बन जाता, कुछ बन जाता। तो ऐसे ही है, अनादि जब रूप लेते हैं, अनादि और आदि एक है, पुरुष और प्रकृति एक है, जब खेल होता है तो बन जाते हैं, एक पुरुष बनता है का स्त्री बनता है। तो इसीलिए ब्रह्म के जो खेल का होता है तो एक ब्रह्म जो अनादि बनते हैं और एक आदि बनता है। तो फिर क्या, जब अनादि जब खेल करने के लिए आएगा तो आदि की थ्रू आएगा, आदि मतलब प्रकृति की थ्रू आएगा, अर्थात तो दुर्गा के थ्रू आएगा, माता के थ्रू आएगा। तो इसीलिए वो ठाकुर ने आए वहां से जीव उदार के लिए मतलब निकल पड़े, जंगल में गए, वहां जाके जंगल में जो आदिवासी लोग है उनको देखे ठाकुर जी को, उनको लेकर पूजा उजा करके छह सात महीना उनको पूजा करते रहे जंगल में। फिर ठाकुर ने बोले कि यार ये जंगल में इनका काम तो जरा खत्म हो गया, ये जरा सबल जो है जरा सबल जो तुम्हारे से इनकी इनकी बहुत से तो उनकी पूजा ये बहुत मतलब आपका परम को जैसे जैसे जो जंगल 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 आकर छतिया सिद्धगिरी में पहुंचे, तो सिद्धगिरी में उतने में हरिदास करके सिद्ध महात्मा थे। जब पंचसखा तो उत्कर वैष्णव परंपरा थी वो बड़े श्रेष्ठ साधक थे, लेकिन उस टाइम क्या होता था, ठाकुर जी ने जब वहां पर गए तो हरदास के पास में हरदास उनको बोला था दादा के लिए तो महान पुरुष आए, तो हरदास के आदित्य देव उनके पास में बैठने के लिए, तो हरदास के पास में जो आते थे शिष्य भक्त नाम लिखने के लिए और नाम लेने के लिए भिक्षा लेने के लिए, वो कहते थे कि भाई सोने का एक कलम ला, शिष्य भक्त क्या करता था कलम सोने का कलम मतलब सोने का लिखने का है, इतना पैसा इतना धोती इतना ये है बड़ा ये बड़ा मुश्किल काम कर रहे थे, जो पहाड़ का नीचे ठाकुर बैठ गए और जितने भक्त आए सब पैसा वहीं से नाम दे दिए। तो फिर भी हरिदास ने बड़ा गुस्सा हो गया, बोले तुमने तो बड़ा प्रभावित तो बोले कि तुम लोग तो आप तो ऐसे क्यों कर रहे, जो दीक्षा लेने के लिए आया कोई भगवान में आने के लिए चाहता है तो आपको वो तो सोने का कलम लाओ और जिम्मे लिखो और इतना पैसा दो और इतना ये दो, ये चीज़ क्या है, ये तो ठीक नहीं। और वो हरिदास बड़ा गुस्सा हो गए, बोले ये नहीं तुम तुमको तुम कौन है मेरे से बोले, पर ठाकुर ने बोले तुम जिसको पूजते हो मैं वही हूँ, वो कहे कि कृष्ण तुम मूर्ति पूजा करते हैं तुम वही हो, हाँ अच्छा वो तो कानी आंगूठी में गोवर्धन को उठा लिया था, तुम क्या कर सकते हो, ये जो सिद्धगिरी को उठा सकते हो, बोले ठीक है और आपकी कृपा होगा तो
सिद्धगिरि उठ जाएगा। ठाकुर ने बोले उठ सिद्धगिरि, तो सिद्धगिरि कांपने लगा, कांपने लगा, और जैसे जब कांपने लगा तो वो डोलने लगा ऐसा है। तो हरिदास ने लगा ये तो वही है जिसको मैं जाता हूँ, तो उसने ठाकुर ने उनका अपना स्वरूप दिखा दिया। तो हरिदास है उसकी उसकी बाद में ठाकुर ने कालकाता चले गए, तो वहाँ से शिष्य भक्त बहुत जो है धीरे धीरे नाम प्रचार हुआ। तो जहाँ जहाँ नाम प्रचार हुआ ठाकुर ने बहुत लीला किया है, वो लीला कहेंगे तो कितनी कितनी बड़ी ग्रंथ होगा। तो जीव उद्धार के लिए ठाकुर ने ऐसा है कि मैं और बहुत कुछ होनी है तो क्या क्या कहूँ। अच्छा मेरे अंग मेरे मेरे साथ में जो बीता मैं कहूँ या जो सुना हुआ कहूँ या जो गीता में लिखा हुआ तो आप बताओ। तो फिर एक लीला में जाएंगे बताओ कौन सा लीला सुने हो, हजारों लीला भगवान ठाकुर जी को बहुत लीला है, कौन सा लीला
उस टाइम क्या तो समय था ढाई धूप का समय और ढाई बजे समय ठाकुर जी तो उस टाइम कोहड़ों में चले गए थे प्रसाद आके कोहड़ में सो रहे थे लेकिन वो जाके बाहर खड़े रहे बहुत समय धूप में खड़े रहे सडनली ठाकुर आ गए कभी ठाकुर चार बजे से पहले उठते नहीं तो ढाई तीन बजे आ गए वो देखते तो ये भक्त और उसका विशेष जो है वो खड़ी है तो ठाकुर ने पूछा कम से कम 7 फुट है ठाकुर का ऊंचाई बहुत 7 फुट से कम है और ये माता जी जो है इनकी जो विशेष है इनकी 4 फुट 4.5 फुट है छोटी सी है उनका हसबैंड तो बहुत ऊंचा है लेकिन ये माता का जो है ना ये थे अच्छा वो फूल उसका स्वामी ने पकड़ा दिया बोले थे तू पहना लो ठाकुर जी को और ठाकुर तो इतना बड़ा ये 4 फुट हाई की है इनकी 4 फुट 4.5 फुट उनका हाथ नहीं पहुंचा उन्हें ऐसे खड़ा कैसे खड़े बाबू को ठाकुर जी को पहली बार देख रही है और वो ऐसे मुंह खड़ा कर रहे हैं बोल क्या ठाकुर जी मेरे को छोटी होती है दिल में कहती है मैं तो बहुत छोटी हूँ कैसे बाप को फैलाऊँ मैं तो इतनी बड़ी भक्त नहीं हूँ कि आपको कहूँ कि मेरे आप बाबू बन जाओ और मैं आपको पहना लूँ ऐसे ऐसे बोलते बोलते कुछ समय गया सडल में देख रहे ऐसा भक्ति के भगवान यही होते हैं और उनका भक्ति ऐसे ही होती है कैसे भक्ति होती है ये माँ सोच रही है अगर भगवान तू इतनी अगर मेरा छोटा सा बन जाता ना ये तेरे को ये सामान माल पहना लूँ और मेरे देख के खुश हो जाओ ढाई तीन बजे का समय ठाकुर ने देख रहे धीरे धीरे छोटा सा इतनी मूर्ति इतनी बड़ी बन गई और उन्होंने माला पहना दी भूल के यही करे ये क्या हो क्या क्या वो वहां से जो साधु संत लोग जो भी वहां से हरी बोल ऐसे ऐसे करके भागता तो भागता ठाकुर जी का बड़ा फिर सौदरी ठाकुर अपनी सोच आ गए तो मेरा कहने का मतलब ये क्या हमारी हृदय इतना पवित्र नहीं है हमारी हम ये नहीं करते लेकिन वो माँ का जो है वो कुछ नहीं जानती है और सिर्फ ठाकुर जी पूजा उसके हस्बैंड ने लेके एक फोटो दिया है अपने घर में पूजा करती रहती है ये है और पहले बार ठाकुर जी दर्शन के लिए आया है और ये लोग जाके देख रहे हैं जाते तो पद्म फूल का जो बैठे लेके वो माली बैठा था माली वाली कोई भी नहीं तो ऐसा होता है क्या ये तो अब ये एक कहानी बन गई ये एक स्टोरी आप सुनाया जो माँ लोग जो है स्टोरी सुनने में अच्छा पाएंगे तो मैं अपना एक स्टोरी मत कहूँ आपने एक तो कहानी को मेरा जो बीता हुआ है मैं कई बार शायद बोला हुआ है आप लोग सुने होंगे तभी भी बोलता हूँ मैं इसलिए कि किताब को छोटा सा लिखा है थारो गुहा ठाकुर जो दूसरे की भार जो है बोझ आप सब पे लेते वो तो सारी दुनिया का भार लिया है वो बड़ा बात नहीं है लेकिन हम लोग तो अनुभव नहीं कर पाते कि हमारी बोझ जो है हमारी भार ठाकुर ने लिया है हम अनुभव नहीं कर पाते लेकिन वो हमारे भार लेते हैं अगर वो नहीं लेते तो हम यहाँ नहीं बैठते उनकी इच्छा का व्यक्ति एक पता भी नहीं हिलता उनकी पिता का व्यक्ति कुछ नहीं होता तो मेरे ऐसा है कि 1975 मैं दिल्ली से गया था तो मेरे को जब 5
मात्र 7 साल हुआ था तभी मैंने परमराम में ठाकुर जी को दर्शन किया था और ठाकुर की कांध में हाथ डाल के पीछे खड़ा था और ठाकुर जी ने मेरे को उमड़ा जो लेम्बू है ना वो मेरे को देते थे मेरे को खाता था दो तीन तक दो तीन मेरे को 6-7 साल का था तो मेरे को इतना पूरी ये नहीं है जिगर पूरी ये नहीं है याद नहीं है लेकिन थोड़ा सा ऐसा कि इमेजिनेशन जो है वो है धुंधला सा तो फिर 1976 में मैंने दिल्ली से गया था तो दिल्ली गया और पूरी से मेरा सूटकेस से था तो उसमें मेरे ये तो सोचा था कि 7 दिन आश्रम में बिताऊं तो इसलिए जितना कपड़ा होता लेके एक बड़ा बक्सा लेकर तो मैंने गया तो वहाँ से तो बोले कि कोई जाने का रास्ता यहाँ सुगम नहीं है आपको ऐसा करो ब्रह्मगिरी चले जाओ उसमें ब्रह्मगिरी से वहाँ से कोई सगड़ा मिलेगा सगड़ा वो बैलगाड़ी तो आपको पहुँच जाओ तो मैंने चित्र का तो मैंने फिर क्या किया मैंने ब्रह्मगिरी चला गया तो ब्रह्मगिरी में पहुँच जाए करीबन 1 बजे तो वहाँ मार्केट में अच्छा वो मछली वगैरह था खाना वाना खाया और कुछ पान का पत्ता फट गया तो मैंने इसे पूछा सबको मैं शांति धाम करवाना जाऊँगा कैसे जाऊँगा तो बताइए तो उन्हें बोले तो इस रास्ते में आप जा नहीं पाओगे क्योंकि अभी वो धान का खेती हुआ है छोटा छोटा वो डालो कहते हैं डालो उठे हमारे उठा में तो वो छोटा है तो अभी वो सारी रास्ता काट दिए पानी इधर से उधर लेने के लिए कोई सगड़ नहीं जा पाएगा कोई बैलगाड़ी जा नहीं पाएगा तो जाना है तो आपको पैदल जा सकते हो लेकिन ऐसे नहीं फिर आप ऐसा करो आपको पूरी रीजन चले जाओ और वहाँ से शिवली महावीर जाएगा शिवली महावीर से और कोई थोड़ा पैदल रास्ता है वो तो होते समय का और फिर पूरी जाओ मेरे से तो नहीं होगा मेरे मन में आके फिर जरूर भगवान के पास जाऊँगा जब राम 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 फिर कौन होगा ऐसा मेरा हृदय में दृढ़ था जो भी हो गया मैं पक्षा को पकड़ कर मैं लेकर लेकर जैसे मैं चिंता था चिंता था कि कैसे मिलेगा दो तक जाना पॉसिबल नहीं है तो मैंने मार्केट मार्केट में जाकर आखिर में एक दुकान में तो देखा एक कपड़े की दुकान है तो वहाँ उनको पूछने के लिए हो सकता है कि वहाँ से कोई हमें सुविधा हो जाए तो पूछूँ कैसे तो वहाँ जाकर पूछा तो वहाँ पर एक लॉन्ग बेंच पड़ा हुआ लॉन्ग बेंच में एक आदमी बैठा हुआ एक सफेद धोती कुर्ता और एक चादर बोले आप कहाँ जाओगे ठाकुर जी का मेरे को ऐसे देखे ठीक है चलेंगे मेरे कहाँ हो ये हमारी वही हमारी अरे हम चलेंगे फिर आप गेस्ट था कोर्ट में तो मेरे को जाने का दिल नहीं किया और मैंने बॉस कॉन्टैक्ट किया तो मेरे अनुभव ने कपड़ा से एक किसी ने किया डेट एक्सटेंड करने के लिए तो फिर मैंने बैठा हूँ यहाँ पर बैठे बैठे बैठा चलो आप मिल गए चलते हैं चले तो थोड़े दूर मैंने सूटकेस लेके गया बोले आपको ये सूटकेस तो आप नहीं जा पाओ मेरे का हमने घूमने बोले कि जमीन का वो खेती का रास्ता है और इतना छोटा अपने की है कैसे जाना पड़ेगा इतना दूर आप चल सकते हो मैंने कहा आपको नहीं कर सकते चल सकता हूँ नहीं गाँव में कायदा में गाँव में कायदा में शहर में कायदा नहीं हुआ कि पैदल ही जाए मैं हम
भी कर सकते हैं, नदी कह सकते हैं और कर भी सकते हैं, पेड़ भी कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो उन्होंने बोले कि चलो ठीक है, इसको लेकर के हमने थोड़ा दूर चला, मेरे सूटके भारी इधर हाथ से फिर उधर करा, मेरे आपको तो भारी हो रहा, आप इसको कैसे करें क्या, अच्छा मेरे को दे दीजिए, मेरे को तो मेरे को नहीं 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 आप अरे भेजिए ना, उन्हें उन्हें ले गया जबरदस्ती और आपका काम में डाला था। और बात करते करते हम लोग चलते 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 ब्रह्मगिरी से कर पड़ा, तो खेती छोटा छोटा छः इंची का धान का खेती है, तो उसकी बीच में जो रास्ता है बड़ा बड़ा थोड़ी दूर है, तो मेन रोड का पास में इतना दूर में मेरे को बोले ये दिखाई तो तेरा रास्ता, मेरा मन हाँ आ गया आ गया, मेरे में बचपन में आ था मेरा कोई रास्ता तो गुरु आ गया, बोले यहाँ से आप जा सकते हो, मैं कह हम लोग बीच बीच में बहुत बात करते करते और कुछ खाने के बारे में जैसे बहुत बात किया, बहुत बात किया, उन्होंने बताया कि कौन कौन सी आए थे आपका मुझे करेंगे, बोले थे मैं पे, तो उन्होंने मेरे को देखे, मैंने कहा कि आप जाते तो ठीक है आप जाइए मैं चला जाऊँगा, तो मेरे को उन्होंने पकड़ा दिया और चल यहाँ से वहीं तक एक हमारी गेट तक तो वहाँ वहाँ तक चला गया, वहाँ तक नहीं आप तो माता जो बैठा इतने दूर गया और पीछे मुड़ के देखता हूँ कोई भी नहीं, कोई भी नहीं, और पूरी इतनी यहाँ से जहाँ तक आप जाता है कोई गांव नहीं, और छह इंची का धान का खेती है, सफेद कपड़ा सब धोती पहना था और कुर्ता पहना था और चादर का था, अगर वो सूरत मेरे मेरे मामा उसे उनको पूछा आपको कहाँ जाते हैं, बोले खेल देखा है उतना दूर यहाँ से वो चिंता की तरफ है उसकी है, तो उसी पर भी सूरत लाल हो गया था, तभी भी मतलब कम से कम एक किलोमीटर तो दो किलोमीटर तो वैसे आप में पूरी क्लियर विजिबल था, तो कोई भी नहीं एक अगर पेपर अगर डाला होगा वो भी नजर आता है, लेकिन वहाँ कुछ भी नहीं है, खाली खेती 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 के आदमी चला गया काम घर थोड़ा था जो फिर मेरे दिमाग में आया ठाकुर जी तो बोले हैं मेरे भक्त के लिए, मैं तो ये कुछ कुछ करता हूँ ठाकुर के बिगड़ फिर मैं जाकर उस गांव में एक गाँव में और एक पंडित आ गया, बोले कहाँ जाए उन्होंने मेरे ठाकुर जी का पाप तो जा रहे आप दिल्ली से आए इतना दूर जाए आए, अरे हम लोग तो पापी है ये है उनको पहचान नहीं पाया, दीप का नीचे अंधेरा है ऐसा है वैसा है, और अभी हम लोग का ज्ञान हो रहा है अभी जाते हैं वो भगवान यहीं बाजार में चले गए हम लोग पहचान नहीं पाए, भगवान जाते मेरे जाके गेट पे जाके आश्रम के गेट पे पहुंचा, हमारे महाराज थे जो आचार्य थे तो वो खड़े थे, जैसे कि मेरे को जानते थे मतलब कई सालों से मेरे को जानते ऐसे ऐसा फर्क बैठा प्यार से कैसा आया कैसा आया कैसा आया, देखा ठीक है से आया ठीक आया मतलब ठीक है सब ठीक है, और क्या ठाकुर जी को क्या दिया मैंने भी क्या दिया, मैंने कहा कि वहाँ मैंने सादा वर्णन था भैया मैंने घर के मैंने बोला नहीं कि मैंने मछली खाया, तो मैंने पूछा मैं लोगों को बोलेगा शास्त्रों में अगर मैंने नहीं सादा वाला खाया, उन्होंने हंसने लगा बड़ा खुश हंसने लगा, अरे कैसा आया मैं कह ऐसे ही ऐसे तो आपका आ गया, उनको कुछ नहीं बोला, तो बातें साधु पुराने साधु संत तो महात्मा लोग मिले बोले बड़ा प्यार से सब कहना, शाम का टाइम में घंटी बाजा मेरे को कोई दे दिया मठ की तरफ हमारे जहाँ आश्रम है बड़े बड़े साल मंदिरों को वहाँ से वहाँ खाना पकता था ठाकुर जी के लिए आता था, और बड़े बड़े साधु संत हुए हैं तो भक्ति साधु संत साधु संत मतलब उस तरफ है
तो मैंने वहाँ जब खाना खाया तो बैठा कोई साधु आके मेरे को खा दिया बोले तो मैं तो दूर जाऊँ तो वहाँ बैठो यहाँ बैठे ऐसा बच्चा मेरे को बड़ा खुद कर दिया मैं बड़ा डिपोज बड़ा आदमी था मेरे बोला कि कार कार निकल जाओ आओ नहीं आ रहा हूँ मैं मेरे को उठा दिया यहाँ से बैठा को वहाँ से बैठे गुस्सा और दोनों मैंने कार लिया सब घूमकर काम नहीं होगा तो मेरे को बड़ा गुस्सा इतना से मेरे आँख से मतलब पानी आ गया इतनी गुस्सा हो गया तो मैंने जब आते आते मेरे को यहाँ से दूसरे सुनता तो जितने बड़े बड़े संत थे हमारे जो आता थे मेरे को ढूंढ रहे कहाँ कहाँ काम शुरू कर कहाँ है उसके लिए बैठा इंतजार कर रहे प्रसाद पाएंगे ये करेंगे मैंने जब मैंने आया तो कहाँ जाकर मैंने मैंने कुंडूपुर बोला वहाँ जाने के लिए तुमको यहाँ पाएगा हमारी पास में प्रसाद पाएगा यहाँ रहेगा इधर उन्होंने थोड़ा प्यार दर्शाने लगे मेरे जितना गुस्सा था वो धीरे धीरे कम हो गया तो फिर मैंने सात दिन जब मैंने सोचा था कि कल निकल जाऊँ फिर ऐसा हुआ तो मेरे को बुखार आ गया सर्दी आ गया तो होम्योपैथी वो दवा तो रखा हुआ थे तो वहाँ होम्योपैथी के लिए तो मैंने बोला कि काल होगा तो कैसे जाएगा तो बहुत ही तरह से शरीर ठीक नहीं है तो मजा जैसे जाएगा जाएगा ठीक सात दिन हो गया मेरा शरीर ठीक हो गया मेरे को बाहर जो बोले जाने का पता तक दर्द कर गया पूरा सात दिन हो गया और मेरा जो अभिमान वो भी खत्म हो गया और भगवान मेरे बच्चा भी हो गए आश्रम ये सब भगवान है जो है सबका भाग जो है बोलते अगर हम उनको सच्चे दिल से याद करें तो वो हमारे पास में हमेशा हमको दिखाएंगे हमारी भक्ति जो है वो दृढ़ होना चाहिए और विश्वास होना विश्वास नहीं है कुछ भी तो अभी मेरी आपको यहाँ थोड़ा देश देता हूँ मेरी पता को यहाँ थोड़ा विश्वास देता हूँ और मैं आनंद करूँगा चले हम फिर कार्यक्रम आगे बढ़ाएंगे